الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. صدق الله العظيم. میرے عزیز و بھائیو، دوست و بزرگو، گزشتہ جمعہ یہ عرض کیا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حیات ہیں اور ان کا انتقال نہیں ہوا. اس کی دلیلیں اور اس کا ثبوت قرآن اور حدیث کی روشنی میں پیش کرنے کا وعدہ کیا تھا. سب سے پہلے ایک بات یہ سمجھیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام حیات ہیں، یہ ثابت کرنے کی ضرورت کیوں پڑتی ہے، اور اس کے لیے دلائل کے انبار کیوں لگائے جاتے ہیں. مولانا انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ نے حیات مسیح علیہ السلام پر کتاب لکھی، جس میں قرآن کی آیتوں کے علاوہ 100 حدیثیں لکھی ہیں، جن سے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا زندہ، ابھی بھی زندہ ہونا ثابت ہوتا ہے. اس وقت بھی علماء اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ اس کو ثابت کیا جائے. اس کی دو وجہ ہے. پہلی وجہ تو یہ ہے کہ یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، ایمان کی ضروریات میں سے ہے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس وقت زندہ مانا جائے. اور جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور پیشن گوئی کی، بالکل اسی طریقے سے مانا جائے. تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں وہ عقیدہ جو اللہ کے نبی نے ہمیں دیا، اس عقیدے پہ رہنا ضروری ہے، کیونکہ یہ ایمان کا جز ہے، اس کے بغیر ایمان کامل نہیں ہوگا. دوسری وجہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، یہود ہمیشہ تھے دشمن، تھے پیدائشی دشمن، اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا انکار کرنے والے، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات کا انکار کیا، ان کی والدہ محترمہ صدیقہ پر تہمتیں لگائیں، ان کی نانی محترمہ پر تہمتیں لگائیں، اور نعوذ باللہ خود عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں ایسی نازیبا باتیں اور زبان استعمال کی جو کسی شریف انسان کے لائق نہیں ہے. وہ یہود یہ کہا کرتے تھے کہ عیسیٰ تھے، لیکن وہ عیسیٰ جو تھے ان کے بارے میں تو وہ کہتے ہیں ولد الزنا تھے، ہم نے ان کو قتل کر دیا اور سولی پہ چڑھا دیا، اور اب ایک مسیح آئے گا
जिसका वादा किया गया है, जिसको वो मसीह मौरूद कहते हैं। तो मसीह मौरूद, वो मसीह जिसका वादा है, उसने आना है, ये अकीदा किसका? यहूदियों का अकीदा है। ये अकीदा किसका है? यहूदियों का अकीदा है। और यहूदी ये कहते हैं कि वो मसीह मौरूद आएगा, उसका इंतजार कर रहे हैं। और नसारा का अकीदा ये था कि ईसा अलैहिस्सलाम को सूली दे दिया गया और वो मकतूल हो गए, 3 दिन के बाद वो दोबारा जिंदा हुए और फिर अल्लाह ने उन्हें आसमान पर उठा लिया। ईसाइयों के एक फिरका, एक ग्रुप का ये अकीदा है। और दूसरे ग्रुप का ये अकीदा है कि सूली नहीं, वैसे ही उठाया गया जिस्म के साथ। हमें ये अकीदा दिया गया और हमें ये बात कुरान और हदीस में ये समझाई और बतलाई कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने रूह और जिस्म के साथ उठाया है। और पहले आसमान पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बकैद हयात हैं और उस वक्त तक हयात से रहेंगे जब तक अल्लाह का फैसला उनके ज़मीन पर वापस लाने का ना हो। नुज़ूल ईसा अलैहिस्सलाम का जब तक फैसला ना हो, वो वहीं रहेंगे और फिर दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे और उम्मत की क़यादत करेंगे, लेकिन नमाज इमाम मेहदी के पीछे पढ़ेंगे। उम्मत की क़यादत करेंगे लेकिन नमाज इमाम मेहदी के पीछे पढ़ेंगे और दज्जाल को कत्ल करेंगे। मकाम लुद पर दज्जाल को, जब आसमान से आएंगे दज्जाल को तलाश करने निकलेंगे, मकाम लुद पर उसको पकड़ेंगे और उसको कत्ल करेंगे और यहूदियों को कत्ल करेंगे, खिंजीर को कत्ल करेंगे, सलेब तोड़ देंगे और फिर उस वक्त सारे आलम के अंदर सिर्फ इस्लाम ही होगा। सिर्फ इस्लाम ही होगा कि दुनिया में रहना है तो मुसलमान बनकर रहो, उसके अलावा किसी मजहब की इजाज़त नहीं होगी। सारे मजहब दुनिया से ख़त्म कर दिए जाएंगे। तो जब सारे मजहब ख़त्म हो गए तो अब काफिरों से लड़ाई नहीं तो जिजिया नहीं, लिहाजा वो जिजिया का हुक्म मनसूख कर देंगे। जिजिया का हुक्म क्या कर देंगे? काफिर अगर मुसलमान मुल्क में रहे तो वो जिजिया अदा करता है, या काफिर सुलह कर ले मुसलमान से इस शर्त पे कि मुसलमान हमारी हिफाजत करेंगे, तो काफिर क्या देता है? जिजिया देता है। तो चूंकि काफिर रहेंगे नहीं, इसलिए जिजिया का हुक्म क्या हो जाएगा? मनसूख हो जाएगा। और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत मुसलमानों पर माल की और फतुहात की इतनी फरावानी फरमाएंगे कि उस वक़्त कोई ज़कात लेने वाला नहीं मिलेगा, ज़कात लेने वाला नहीं मिलेगा। तो अब मसला ये कि ज़कात अदा कैसे होगी? तो वो हुक्म भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मनसूख कर देंगे, क्योंकि ज़कात लेने वाला ही कोई नहीं। बहरहाल ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे और एक रिवायत के मुताबिक 40 साल उसके बाद जिंदा रहेंगे और एक रिवायत के मुताबिक 45 साल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा रहेंगे, शादी करेंगे, उनके बच्चे होंगे और फिर मदीना मुनव्वरा में उनका इंतकाल होगा। मुसलमान नमाज जनाजा पढ़ेंगे और रौज़ रसूल में एक जगह बाकी है, उस जगह वो जगह है ईसा अलैहिस्सलाम की, लिहाजा ईसा अलैहिस्सलाम वहाँ मदफून होंगे। तो ये अकीदा है। और फिर क़यामत के दिन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत के दिन सबसे पहले मैं कब्र से उठूँगा, मेरे एक तरफ ईसा अलैहिस्सलाम होंगे और दूसरे तरफ अबू बकर उमर होंगे।
और हम इस तरीके से हशर के मैदान में जाएंगे। तो ये अकीदा हमें दिया कुरान ने और ये अकीदा दिया हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। यहूदी का अकीदा मैंने बतला दिया और बिल्कुल उसी के मुताबिक गुलाम अहमद कादियानी मरदूद का अकीदा भी बिल्कुल उसके मुताबिक है। उसको ये अकीदा बनाने की ज़रूरत क्यों पड़ी? इसलिए कि मैंने जैसे पहले कहा कि यहूदी ये कहते हैं कि एक मसीह को आना है, एक मसीह को आना है, इसलिए यूं कहा जाता है कि मसीह दुनिया में दो हैं। कितने हैं? एक मसीह हिदायत है और एक मसीह जलालत है। एक मसीह जलालत है। मसीह हिदायत तो ईसा अलैहिस्सलाम और मसीह जलालत दज्जाल। दज्जाल को भी मसीह कहते हैं, मसीह दज्जाल। तो वो यहूद जो जिसका इंतजार कर रहे हैं वो दज्जाल का इंतजार कर रहे हैं। कादियानी गुलाम अहमद कादियानी ने चूंकि रफ्ता रफ्ता तरक्की की है, रफ्ता रफ्ता तरक्की की, पहले ये बना मुबल्लिग इस्लाम, पहले क्या बना? मुबल्लिग इस्लाम। और मुबल्लिग इस्लाम की हैसियत से चूंकि इल्म पढ़ा हुआ था, आलिम था, पढ़ा हुआ था, उसने तबलीग इस्लाम में किताबें लिखी जो बहुत पसंद की गई। लेकिन वो तो सारी चालें थी अंग्रेज की, क्योंकि अंग्रेज का ये गुलाम था, तनख्वाह खार था, और इसको रफ्ता रफ्ता तरक्की देकर, क्योंकि अंग्रेज ने ये देख लिया कि बर्रे सगीर के अंदर मुसलमान अमली एतबार से इतने स्ट्रॉन्ग है। या एक सवाल मैं आपसे करूं, उनकी नज़र अरबों पर क्यों नहीं पड़ी? उनकी नज़र बर्रे सगीर के दरवेशों पे क्यों पड़ी? इसलिए कि बर्रे सगीर में जो दीन की बका और दीन को बाकी रखने की और दीन के एक एक जुज की हिफाजत जिस तरीके से बर्रे सगीर में हुई है और अब जिस तरह पाक व हिंद में और बांग्लादेश में हो रही है, किसी और जगह नहीं हो रही, किसी और जगह नहीं हो रही। यही वजह है कि मदीना मनवरा का लड़का हमारे साथ मदरसे में था, तो मैंने उसे पूछा कि तुम्हारे यहाँ तो मदीना यूनिवर्सिटी है, तुम्हें यहाँ नहीं क्या ज़रूरत थी? कहने लगा जो इल्म की गहराई यहाँ है वहाँ नहीं। तो बहरहाल ये तो वैसी बात आ गई। अल्लाह रब्बुल इज्जत का चुनाव है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की देन है, अल्लाह जिसके ज़रिए से दीन की हिफाजत का काम ले ले। तो अंग्रेज़ों की ने ये देखा कि मुसलमानों को तोड़ा कैसे जाए, मुसलमानों को ख़त्म कैसे किया जाए, इनको दीन से हटाया नहीं जा सकता। तो उसने वो क्या उनका है, डिवाइड एंड रूल, कि इनको तोड़ो और फिर आराम से इनके ऊपर हुकूमत करो, क्योंकि जब ये टूटे हुए होंगे, यकजा नहीं होंगे, तो हमारे मुकाबले में नहीं आएंगे। फिर इन्हीं में का एक ग्रुप वो हमारा चमचा होगा, दूसरा ग्रुप अगर हमारे खिलाफ होगा तो इनके अंदर से ही इनको मारने वाला मौजूद होगा। लिहाजा उसने तकसीम दर तकसीम करना शुरू किया। पहली तकसीम उसने ये की कि ये लोग अपने नबी से बहुत मोहब्बत करते हैं, अपने नबी से बहुत मोहब्बत करते हैं, इसको और हवा दिया जाए और नबी की मोहब्बत को इतना ऊपर बढ़ा दिया जाए कि ये अल्लाह के साथ शिर्क होने लगे। इसके लिए उन्होंने उठाया किसको? आला हजरत को। उसके लिए किसको उठाया? आला हजरत को। और आला हजरत ने इश्क मुस्तफा में इतने बड़े कि ये फरमा दिया कि जो अर्श पे था खुदा होकर वो मदीने में उतर पड़ा मुस्तफा होकर। समझते हो शेर का मतलब? ये अर्श पे जो अल्लाह है, मदीने में मुस्तफा, वही अल्लाह है। तो बेआईनी यहूदियों का अकीदा हलूल वाला और अल्लाह शक्ल से पाक, मोहम्मद मुस्तफा की खूबसूरत शक्ल है,
अल्लाह जगह से पाक, मोहम्मद मुस्तफा जगह जगह पर है, कभी मक्के में है, कभी मदीने में, कभी ताइफ में, कभी तबूक में, कभी शाम। तो ये ऐसे सिर्फ उसने डाला। और फिर उसमें ये हुआ कि दो तबके हो गए, एक उस तरफ, एक बरेलवी के नाम से मशहूर, एक देवबंदी के नाम से मशहूर। फिर जब अंग्रेजों ने देखा कि इससे सही पूरा मसला हल नहीं हुआ, इससे पूरा मसला हल नहीं हुआ, इसलिए कि इश्क मुस्तफ़ा तो हम भी लाजमी समझते हैं, और हमारी, हम कहते हैं कि हमारी नजात का मदार ही इश्क मुस्तफ़ा है, हमारी नजात का मदार ही इश्क मुस्तफ़ा है। और मौलाना कासिम नानोतवी रहमतुल्लाह अलैह तो यूं कह दिया कि मुझे हश्र का गम क्यों हो ऐ कासिम, मुझे हश्र का गम क्यों हो ऐ कासिम, मेरा आका है वो, मेरा मौला वो है वो, जिसके हाथों से कौसर लुटाया गया, जिसके दामन में जन्नत बसाई गई। तो इससे ऊंचा इश्क कहां से होगा? तो गौरव ने कहा कि इससे काम नहीं चलेगा। तो उसने कहा कि इनके नबी के मुकाबले में नबी खड़ा करो, इनके नबी के मुकाबले में नबी खड़ा करो। उसके लिए गुलाम अहमद को तैयार किया। ये तो पहले मुंशी था, अदालत में काम करता था, नोट लिखा करता था, मुकदमे लिखा करता था, लेकिन देखा कि ये हमारे काम का आदमी है, इसको वहां से उठाया, ट्रेनिंग दी, और फिर पहले मुसलिह, फिर मुबल्लिग इस्लाम, और फिर उससे आगे तरक्की की कि ये मैं मुजद्दिद हूं, मैं क्या हूं, मुजद्दिद हूं। और फिर उससे आगे उसने तरक्की करनी थी कि मैं मसीह हूं, वो मसीह जिसका इंतजार है ना, मौरूद के एक मसीह ने आना है, मैं वही हूं, मैं क्या हूं, वही हूं। तो अब अपने इस बात को साबित करने के लिए जरूरी था कि पहले वो इस बात को साबित करता कि मसीह अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया है, इसलिए कि वो तो कहा जाता कि ईसा अलैहिस्सलाम तो ऊपर है मौजूद, तू कैसे आ गया। तो पहले उसने इस बात पे सारा जोर लगाया कि ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, वो शहीद कर दिए गए। और बिल्कुल पहले तो ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में इंतहा गलीज़ ज़ुबान इस्तेमाल की, वही सारी ज़ुबान और वही सारी बातें जो यहूदियों ने ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कहा था, वही सारी बातें इस गुलाम अहमद कादियानी ने भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, उनकी वालदा और उनकी नानी के बारे में इस्तेमाल किया अपनी किताबों के अंदर, जिसको वो कहते हैं कि रूहानी खजाइन है, ये इल्हाम है, मेरे ऊपर अल्लाह की तरफ से उतरी हैं ये बातें। और फिर उसने मुसलमानों का ये अकीदा तोड़ा और ये अकीदा फैलाया कि ईसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, वो दुनिया में नहीं है, वो जिंदा नहीं है। इसीलिए आज भी जब भी किसी कादियानी से आप मिलोगे ना, आपको हयात ईसा में उलझाएगा। किसमें उलझाएगा? ईसा अलैहिस्सलाम के मरने और हयात में उलझाएगा, और इस बात को साबित करेगा कि कुरान में है, हदीस में है कि ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके हैं, और कुरान की आयत पढ़ के आपको साबित करेगा। और आप यूं कह देंगे कि जी वो तो दलाल से बातें कर रहा था, रेफरेंस दे रहा था, तो मैं क्या करता, मैं मान गया। मान जाओगे भाई? नहीं, वो तो उस वक्त नहीं मानोगे ना जब आप उसके खिलाफ दलीलें सुन लोगे, वरना तो आप उसकी दलील में आ जाओगे। हाँ जी, कुरान पढ़ के, कुरान का साफ तर्जुमा कर रहा है, और आपको तर्जुमा भी दिखा देगा वो गुलाम अहमद कादियानी का, कि साफ तर्जुमा है, तो मैं क्यों ना मानूं, कुरान है मैं क्यों ना मानूं, हदीस है मैं क्यों ना मानूं। तो उसने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बहस में आपको उलझा देना है, और फिर साबित ये करना है कि देखो वो ईसा का तो इंतकाल हो गया अलैहिस्सलाम, अब एक ईसा को आना तो है, ये तुम मानते हो, एक ईसा को, एक मसीह को आना है जिसका वादा है,
तुम इसको मानते हो, ये अकीदा है कि नहीं तुम्हारा? आप कहेंगे हाँ जी है। कहा ये गुलाम अहमद वही मसीह है, गुलाम अहमद वही मसीह है जिसका वादा है। ठीक है, तो ये इसलिए इसने ये मसला छेड़ता है, ये लोग छेड़ते हैं और इस मसले में, इस बहस में उलझाकर इस तरफ ले जाना चाहते हैं कि मसीह मौऊद वही है। तो पहले इसने फिर मसीह मौऊद का दावा किया, पहले मजद्दद, मजद्दद से तरक्की हुई कि मसीह मौऊद, और फिर दावा किया कि मैं ईसा अलैहिस्सलाम जो थे मैं उनसे भी बढ़कर हूं, जो वो थे मैं उनसे हजार गुना बढ़कर हूं। और फिर उसके बाद उस अगली तरक्की की, कहा मैं मिसाल मोहम्मद हूं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया के मेरे अंदर है। और फिर दावा किया कि मैं ऐन मोहम्मद हूं, और फिर दावा किया कि मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बढ़कर हूं। रफ्ता रफ्ता तरक्की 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 तरक्की, वो तो शुक्र है मर गया वरना कहता कि मैं खुदा हूं। तो इसलिए ये इस अकीदे को बयान करने की जरूरत पड़ती है कि ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया से पर्दा फरमाया, अल्लाह ने उनको आसमानों पर उठा लिया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में सारी बातें पहले मैं अर्ज कर चुका, बहुत सारी बातें, सारी तो नहीं, कुछ बातें अर्ज कर चुका। मौजदाना तौर पर हमल, उनकी वालदा का हमल ठहर जाना फरिश्ते के फूंक से, और फिर मौजदाती तौर पर उनका दुनिया में तशरीफ लाना, और पैदा होते ही उनके मौजदात का जहूर होना, और उस वक्त जब बच्चा रोने के अलावा कुछ नहीं करता उस वक्त फसीह बलीग अंदाज में सारे कौम को दावत देना, और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत का उनकी वालदा मोहतरमा हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में 10 वादे करना, और फिर ईसा अलैहिस्सलाम जब बड़े हुए तो उन वादों को अल्लाह ने पूरा किया और ईसा अलैहिस्सलाम पर वो सारे मोजज़े जाहिर फरमाए। जब ईसा अलैहिस्सलाम बड़े हुए और दावत शुरू की तो बनी इसराइल और उस वक्त के जो यहूदी थे उनका ईमान, वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर अपने कहने के मुताबिक ईमान रखते थे यहूदी, और वो कहते थे बस हम अल्लाह के बेटे, नहनु अबनाउल्लाहि व अहिब्बाउ, हम सब सारे यहूदी अल्लाह के बेटे हैं और अल्लाह के महबूब हैं। तो अब ईसा अलैहिस्सलाम ने जब दावत दी और लोग ईमान लाने लगे तो वो नसारा हो गए और ईसा अलैहिस्सलाम ईसाई हो गए, तो अब यहूदियों की दुश्मनी शुरू हुई, और दुश्मनी बढ़ते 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 यहाँ तक दुश्मनी बढ़ी कि उन्होंने मीटिंग की और ये फैसला किया कि अब ईसा, अब इसको कत्ल करना चाहिए, और सिर्फ कत्ल ना किया जाए बल्कि नाउज़ बिल्ला नकल कुफर कुफर नबाशत, इसको अजियतनाक मौत दी जाए, पहले इसको खूब अजियतें दी जाए और फिर जब दम निकलने लगे तो फिर इसको मार दिया जाए। उन्होंने, यहूदियों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के घर का घेराव कर लिया और अंदर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मौजूद हैं, और ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से फरमाया कि अल्लाह ये तो आ गए, ये क्या हो गया, ये तो आ गए और अब ये मुझे मार देंगे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि नहीं, ये तुम्हें मार ही नहीं सकते, ये तुम्हें मार नहीं सकते, इन्नी मुतवफी का मारने वाला तो मैं हूं, ये थोड़ी मारने वाले, इन्नी मुतवफी का मारने वाला मैं हूं, ये मारने वाले नहीं है। ईसा अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी। अच्छा, कुरान में जो ये लफ्ज है ना, इन्नी मुतवफी का, मैं तुम्हें मारूंगा, वराफिउका इलैया, और तुम्हें अपने तरफ उठा लूंगा,
इस कलाम को ना समझने की वजह से गामदी जैसा मुल्हिद बेदीन आदमी और इंजीनियर, आपका क्या नाम है, मिर्जा बस काफी है, तो ये कहते हैं कि मुतवफी का साफ कुरान में है कि मैं आपको वफात दूंगा। इन जाहिलों को, अकल के अंधों को इतना नहीं पता कि मुतवफी का लफ्ज मौत के लिए आता भी है कि नहीं आता। ये मुतवफी का लफ्ज वफा से है, किससे है, वफा कहते हैं पूरा अदा करने को, वफा किसे कहते हैं, पूरा अदा करने को। हयात ईसा की पहली दलील दे रहा हूं मैं, दलील बेशुमार है, पहली दलील समझ लें कि फरमाया इन्नी मुतवफी का, मैं तुम्हें मौत देने वाला हूं, ले लेने वाला हूं, वराफियों का इलैया, और तुम्हें अपने तरफ उठाने वाला हूं। मुतवफी ये मौत के माने में हमेशा नहीं होता। तवफा, ये तवफा के तीन माने होते हैं, कितने माने होते हैं, तीन माने होते हैं। एक माना होता है पूरा, किसी चीज को पूरा का पूरा ले लेना। ये कुरान सूरे बिस्मिल्लाह से लेके वन्नास तक है, ये मैंने ले लिया तो मैंने पूरा कुरान ले लिया, ठीक है। तवफा का एक माना ये होता है, किसी और इंसान के लिए बोला जाए तवफा तो इसका मतलब होता है कि रूह और जिस्म दोनों को एक साथ मैं ले लूंगा, रूह और जिस्म दोनों को एक साथ ले लूंगा, इसलिए कि इंसान मुरक्कब है जिस्म और रूह से, एक नहीं है दो, जिस्म और रूह, रूह निकली मौत, रूह और जिस्म एक साथ रहे जिंदगी। तो अल्लाह ने कहा मुतवफी का, मैं तुम्हें पूरा का पूरा ले लूंगा, ठीक है। तो एक माना इसका क्या, पूरा का पूरा ले लेना। दूसरा माना इसका है मौत, दूसरा माना क्या है, मौत। और तीसरा माना है ऊपर उड़ जाना, ऊपर उड़ जाना। लेकिन कौन सा माना कहां पर है ये समझने की जरूरत है। इसको समझ जाए तो ये कादियानी की हत्या आप नहीं चढ़ोगे, ये मेरा आपसे वादा है। अगर समझ गए तो जहां कहीं पे भी मुतवफी का और जिससे ये धोखा देते हैं, ये गामदी जैसे लोग और कादियानी जैसे लोग जो मुतवफी का इसी आयत से आपको मारेंगे और इसी आयत से धोखा देंगे कि देखो कुरान कहता है कि मुतवफी का, उसे कहिएगा कि इसके कितने माने आते हैं और यहां पर कौन सा माना, इसको कैसे मुतय्यन करोगे। कुरान तुम्हारे बाप पे थोड़ी उतरा है कि तुम समझ जाओगे, कुरान तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरा है, लिहाजा वो जो माना बताएंगे वो ठीक होगा कि तुम जो माना बताओगे वो ठीक होगा, और सहाबा जो समझे वो ठीक होगा कि तुम जो समझे वो ठीक होगा। फिर दूसरा खुद कुरान तशरीह कर रहा है, खुद कुरान क्या कर रहा है, तशरीह कर रहा है। कुरान बतला रहा है कि मुतवफी और तवफा का लफ्ज जहां कहीं पे भी होगा वहां पर आगे कोई ना कोई ऐसा इशारा मौजूद होगा, कोई ना कोई ऐसा इशारा मौजूद होगा जो मुतय्यन करेगा कि इस तवफा का मतलब क्या है। यह कुरान का उसूल है कि तवफा का लफ्ज कुरान में तीनों मानों के लिए इस्तेमाल हुआ है, कुरान में तीनों मानों के लिए इस्तेमाल हुआ है, लेकिन तीनों अल्फाज के बाद ऐसा लफ्ज मौजूद है जो बतलाता है कि यहां पर तवफा का मतलब क्या है। इन्नल्लज़ीना तौफाहुमुल मौत तौफतहुमुल मलाइका, के फरिश्ते, वहां फरिश्तों का जिक्र कर दिया कि फरिश्ते तवफा, तो फरिश्ते के जरिए से जो मौत आएगी वो रूह को निकालना ही होगा, वो किसका निकालना होगा, रूह का निकालना। इसी तरह ये तवफल अनफुस हीना मौतिया, अल्लाह रब जब आदमी सोता है तो उसकी रूह निकल जाती है, उसको भी तवफा कहा, लेकिन आगे बिलैलिन की कैद लगा के बता दिया कि ये सोने वाला है, कि रात को जब सोते हो तो अल्लाह रूह
निकाल लेता है। तो वहां मानोगे कि रूह निकालना तवफा का मतलब क्या है, रूह का निकल जाना, ये मुतायन कैसे हुआ, लैल के लफ्ज के साथ, ठीक है। और यहां अल्लाह क्या कह रहे हैं कि इन्नी मुतवफी का, मैं तुम्हें पूरा का पूरा ले लूंगा। क्या मतलब है अल्लाह मियां लेने का, वराफियों का इलैया, तुम्हें अपने तरफ उठा लूंगा। मुतवफी का मतलब क्या, अल्लाह क्या बतला रहे हैं, या मुतवफी का मतलब मैं नहीं बतला रहा, मुतवफी का मतलब कौन बतला रहा, अल्लाह खुद बतला रहे हैं। इसलिए कि अल्लाह का उसूल है कि कुरान में मुतवफी को तीन जगह इस्तेमाल किया और तीनों जगह अल्लाह ने करीना लफ्ज ला के बतला दिया कि यहां मुतवफी का माना क्या है। यहां जो फरमाए इन्नी मुतवफी का, मैं तुम्हें उठान लेने वाला हूं, अल्लाह मियां लेने वक्त का क्या मतलब है, जिस्म को ले लेंगे या रूह को ले लेंगे या दोनों को ले लेंगे। फरमाया वराफियों का इलैया, मैं तुम्हें अपने तरफ उठा लूंगा, तुम्हें अपनी तरफ उठा लूंगा। ये दलील है कि ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया से जमीन से आसमान की तरफ अल्लाह ने उनको उठाया रूह और जिस्म के साथ, रूह और जिस्म के साथ। जब ये यहूदी ने चारों तरफ से घर को घेर लिया और जब अब अंदर जाए कौन, तो उनका एक जासूस था जिसने जासूसी करके बतलाया था कि यहां पर हैं। तो एक रिवायत के मुताबिक उसको भेजा कि अंदर चेक करो इस घर में है कि नहीं है। वो अंदर आया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ईसा अलैहिस्सलाम की शक्ल उस पर डाल दी, उसकी शक्ल बदल गई, उसकी शक्ल बदल गई। वो शक्ल से क्या हो गया, बिल्कुल ईसा अलैहिस्सलाम की तरह हो गया। अगर आप कहें कि यह मुमकिन नहीं, तो आजकल तो सब मुमकिन है, प्लास्टिक सर्जरी करवाओ शक्ल बदल लो, ठीक है कि नहीं। शक्ल बदलना जब प्लास्टिक सर्जरी से एक दो टके का सर्जन शक्ल बदल सकता है, तो अल्लाह नहीं बदल सकते हैं जो सारी तस्वीरों को सारी शक्लों को बनाने वाले हैं। और एक रिवायत के मुताबिक जब वो यहूदियों ने घेर लिया, तो ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने हवारियों से कहा, अपने सहाबा से जो इर्द गिर्द बैठे हुए थे, मन अंसारी इलल्लाह, के कौन है जो मेरी मदद करेगा अल्लाह के लिए। तो वो जितने बैठे थे ना, उन सब ने कहा, قال الحواریون نحن انصار اللہ, سب نے کہا جی ہم تیار ہیں قربانی کے لیے۔ آپ نے فرمایا میرے جگہ پر مرنے کے لیے کون تیار ہے؟ سب نے کہا ہم تیار ہیں۔ ایک کو منتخب کیا حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے, اپنے کپڑے اس کو پہنائے, کتنا خوش نصیب آدمی تھا, اس کو اپنی جگہ پر بٹھایا۔ اتنے میں حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے, کمرے کا جو روشن دان تھا उस रोशनदान से उनसे निकाल के आसमानों पर ले गए। जब वो लोग अंदर दाखिल हुए, ये हवारी बैठा हुआ था रहमतुल रदियल्लाहु अन्हु हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मसनद पर, वो समझे कि ये ईसा है, इनको उनको उठाकर ले गए और उनको सूली दे दी। और दूसरी रिवायत के मुताबिक यहूदी जो जासूस आया था, उसी को ले जाके फांसी दे दी। और वो गरीब रास्ते में चीखता भी रहा कि मैं वो नहीं हूँ, मैं ईसा नहीं हूँ, मैं तुम्हारा साथी हूँ, मैं तुम्हारा साथी हूँ। लेकिन उन लोगों ने कुछ ना सुना और ले जाकर उसको सूली दे दिया। और सूली देने के बाद फिर उनको ख्याल आया कि हमारा एक साथी अंदर गया था, हमारा एक साथी अंदर गया था, और ये कह रहा है कि मैं वो साथी हूँ, अपना नाम ले रहा है। अगर हमारा वो साथी, ये जिसको हमने सूली दी, अगर हमारा साथी है तो ईसा कहाँ है, और अगर ये ईसा है तो हमारा साथी कहाँ गया। अब उनको ऐसा शक पड़ा कि कुरान कहता है वला वमा कतलूहु, वमा कतलूहु, ना उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल किया, वमा सलबूहु, ना उन्होंने ईसा अलैहिस्सलाम को सूली दी, वलाकिन शुब्बिया लहुम, वलाकिन शुब्बिया लहुम, उनको शुबा पड़ गया। और क़यामत तक उनको शुबा इसी बात में रहेगा कि हमारा आदमी कहाँ गया, और अगर ये ईसा है तो हमारा आदमी कहाँ गया, और अगर ये हमारा आदमी है तो ईसा अलैहिस्सलाम कहाँ गए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि वमा कतलूहु यकीना,
कि यकीनी बात यह कि उन्होंने कत्ल नहीं किया, वलाकिन शुबिया लहुम, उनको इसमें शक है और क़यामत तक इसको इसमें शक रहेगा। मेरे अजीज भाइयों और दोस्तों, यह कुरान की दलील मैंने अर्ज की कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने जिंदा आसमान पर उठाया और क़यामत के करीब ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे, और 100 अहादीस हैं, वक्त नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे और आपको समझने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।